4 मंजिला बिल्डिंग जितना इंजन जो एक शिप में लगा है, ये कितना एवरेज देता है और 1 किलोमीटर चलाने में इसको कितना खर्च आता होगा। तो भाई साहब 2 घंटे में ये 2,50,000 लीटर तेल पीता है, तो 1 घंटे में 10,400 लीटर। लेकिन 1 किलोमीटर चलाने के लिए इसको कितना खर्च आता है, तो देखो 1 घंटे में ये 10,400 लीटर तेल पीता है, पर चलता सिर्फ 46 किलोमीटर ही है। तो ये 1 किलोमीटर चलकर 225 लीटर तेल का धुआं कर देता है और 13,500 रुपए का खर्च आता है। और इतने बड़े खर्चे के पर्चे में 20 का एवरेज देने वाली 3,000 कारें 1 किलोमीटर चल सकती है।